आज हम सीखेंगे कैसे करते हैं mysql workbench को install अपने macOS के अंदर तो सबसे पहले आपको अपने chrome browser में चले जाना है and simply mysql search कर लेना है उसके बाद आपको चले जाना है इसके अंदर ये जो पहला website है उसको कर लेते हैं click and click करने के बाद आपको कुछ इस परकार से इसका home page देखने को मिल जाएगा then downloads पर जाके आपको scroll down करना है and mysql community पर चले जाना है जो कि इसका download page है community के लिए and इसके अंदर आपको ये वाला option देखने को मिलता है जो है mysql workbench इसको कर लेना है click and click करने के बाद simply आपको यहां पर arm64 bit का dmg file देखने को मिलता है जो कि हमारे macOS में use करने वाले हम तो उपर वाला हमारे लिए है तो अब इसके हिसाप से हम कर लेते है तो जैसे कि देख पार है यहां पर हमारा जो download है वो हो चुका है complete and simply इसको आप open कर सकते हैं and install कर सकते हैं तो यहां पर drag and drop करना पड़ता है and कर लेते हैं अपने mysql workbench को application folder के अंदर drag तो यहां पर simply इसको hold करना है and drag करके application folders में डालनेना है तो जो application folders है वो left hand side पे भी है तो left hand side पे हम इसको कर सकते हैं या फिर right hand side पे भी इसको drag कर सकते हैं and automatically यहां पर जो mysql है वो mysql workbench है वो यहां पर install हो जाएगा तो जैसकि देख पार है copying mysql workbench to applications थोड़ा सा time लेगा and होने के बाद simply आप इसको use कर पाएंगे तो कर लेते हैं इसको close and open कर लेते हैं अपने launchpad को तो जैसे कि देख पार है launchpad के अंदर mysql workbench जो कि हमको देखने को मिल रहा है तो simply आप इसको open कर सकते हैं and जो आपने अपने mysql install करते वक्त जो आपने password रखा था वो आपको याद रहना चाहिए otherwise आप local instance के अंदर नहीं जा सकते तो यहाँ पे हम अपना वही वाला password देते हैं जो कि हमने mysql इसको हमें डढुक्ति एक sudah रखा था तो दे दीजे वो आला password and simply उसके बाद आपको चाहे तो save password in keychain एक धडल कर सकते हैं and simply ऑके पकर लिए लिंग्द थार सकते हैं तो यह करने बाद simply mysql workbench है वो open हो जाएगा कुछ इस प्रकार से तो interface बहुत ही smooth है इसका आप चाहे तो अपना database check कर सकते है शो database लिख लीजिए और जितने भी databases है वो यहां पर आपको देखने को मिल जाएंगे तो show database लिखने के बाद यहां पर simply execute कर लीजिए and execute करते ही आपको कुछ इस प्रकार से results देखने को मिल जाएंगे then कुछ इस प्रकार से करते हैं अपने macOS के अंदर कोई भी mysql workbench को install and उसके बाद आप data को भी easily use कर पाएंगे ऐसी बहुत सरे commands आपको यहां पर मिल जाएंगे mysql के workbench के अंदर तो I hope आपको यह वीडियो समझ आगी होगी ऐसे और वीडियो के लिए हमको like share subscribe करना मत भूलेगा मिलते हैं फिर एक और नए वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई